तो दोस्तों मेरी गाड़ी का जो साइलेंसर का पाइप था वो लीक हो चुका था, उसमें से आ रहा था बहुत ज़्यादा आवाज़। अभी तो गाइस काफ़ी डोमिनर वाले को ये प्रॉब्लम फील करनी पड़ती होगी, जिसमें साइलेंसर से बहुत सारा आवाज़ आता होगा, ये बैकिंग बार बार खुल जाता होगा। तो इसके अंदर एक परमानेंट सॉल्यूशन यही है कि आप उसको वेल्डिंग करा करके जुड़वा दो। नीचे जो ये टंकी जैसा होता है ना ये स्मट, और इसको ये पाइप के साथ जोड़ दो, ये क्लैंप लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी इस पर टाका मार दिया उन्होंने, वेल्डिंग वाले ने। इसको पूरा बाहर निकालेंगे और पूरा अच्छे से वो वेल्डिंग करके देंगे। इस तरीके से गाइस ये वेल्डिंग से पूरा जुड़ जाएगा और कोई भी एक्स्ट्रा साउंड या फिर कुछ भी कटा हुआ आवाज़ इसमें से फिर नहीं आएगा। और ये परमानेंट सॉल्यूशन है। ये जो भी इसके पास BS4 बाइक है उसको ये करा लेना है। भी उसको ये रहा पाइप जिसको वेल्डिंग करके यहाँ से जोड़ दिया है। फिटिंग होने वाला अभी पूरा।